तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया हूँ कि आप कुछ इस तरीके का क्लिक पॉइंटर अपने मोबाइल स्क्रीन पे कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्ड करके कुछ समझाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप अगर उस पर ऐसा क्लिक पॉइंटर लगा देते हैं तो आप जो कुछ भी समझाना चाहते हैं तो वो बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल की स्क्रीन को रिकॉर्ड करते वक्त आप ऐसा क्लिक पॉइंटर कैसे लगा सकते हैं, तो आज की वीडियो में यही सब कुछ बताया हूँ। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि मैं आगे जब भी नया वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन पहुँचे। तो दोस्तों चलिए चलते मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कि आप ऐसा क्लिक पॉइंटर कैसे लगाएंगे अपने मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों आप चले जाएंगे अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में और यहाँ से आप सर्च करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डर। तो यहाँ से आप यहाँ चौथे नंबर पे देखेंगे ये वाला आपको डाउनलोड करना है, स्क्रीन रिकॉर्डर नो एड्स। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इस ऐप्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको आप ओपन करते हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बता देते हैं। तो यहाँ से आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ सेटिंग पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ से आपको रेजुलेशन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप अपने आपका जितने पे रहेगा उतने से हटा के आपको 90/20x1080 पे आपको कर देना है। और फिर यहाँ थोड़ा सा और नीचे जाएंगे तो आपको बिटरेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से इसको 10 Mbps या 8 Mbps पे आपको कर देना है। और फिर यहाँ नीचे आपको ऑडियो बिटरेट को भी 320 कर देना है। तो दोस्तों अब ये जो आप देख रहे हैं माउस कर्सर, ये जो क्लिक पॉइंटर आप देख रहे हैं, इसे आप अपने वीडियो में कैसे सेट करेंगे। तो यहाँ से आपको नीचे जाना होगा और यहाँ लोगो इमेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल से एक PNG डाउनलोड करना होगा माउस कर्सर का। तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में माउस कर्सर का PNG मिल जाएगा, आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं या फिर गूगल से भी आप माउस कर्सर के PNG को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको जो PNG आप डाउनलोड किए हैं यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ एडिट का आइकन पर क्लिक करेंगे। तो आप जो माउस कर्सर का PNG रखे होंगे आप अपने गैलरी में, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर यहाँ से डन कर देंगे। और फिर यहाँ से उसके साइज़ को आप बढ़ा घटा सकते हैं और यहाँ से आप इसको आप 100 कर देंगे लोगो ओपेसिटी को। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग है शो लोगो। जब तक आप शो लोगो को ऑन नहीं करेंगे तब तक आपका ये जो क्लिक पॉइंटर है आपके स्क्रीन पे शो नहीं होगा, तो इसको आपको ऑन कर देना है। तो दोस्तों अब जब आप अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करेंगे तो एक क्लिक पॉइंटर आपके स्क्रीन पे आ जाएगा और आपको जहाँ भी टैप करना होगा वहाँ बस इसे ले जाना होगा। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।